ये मौत को मात देने वाला ऐसा जानवर है जिसे पहाड़ों का शहंशाह कहा जाता है। नाम है इसका माउंटेन गोट, मतलब पहाड़ों की प्रो लेवल बकरी। ये ज्यादातर हिमालय, अलास्का, कनाडा और ऊंचे बर्फीले पहाड़ों में पाई जाती है, जहां वाईफाई नहीं लेकिन खतरा फुल सिग्नल में रहता है। सीधी खड़ी चट्टानों से नीचे उतरना इसके लिए आम बात है। जहां इंसान देखकर ही रुक जाए वहां ये आराम से चल देती है। लेकिन पहाड़ों में अकेले घूमना सेफ नहीं होता। पीछे से बिना आवाज हिम तेंदुआ सोच रहा है आज लंच टाइम पर है। हिम तेंदुआ जोर से नहीं, दिमाग से शिकार करता है। नीचे जाती बकरी देखकर बोले, बस अब मौका है। और तभी माउंटेन गोट असली स्किल दिखाती है। इसके पैरों में रबर जैसे पैड होते हैं, इसलिए ये फिसलती नहीं। मतलब पहाड़ों की चढ़ाई इसके लिए डेली वर्कआउट है।